रवि के लिए यह पहली होली थी जो वह अपने गांव से दूर शहर में मना रहा था। गांव में होली का रंग अलग ही होता था। हर गली में गुलाल उड़ता, ढोल की थाप पर लोग नाचते और घर घर जाकर गुजिया और ठंडाई का मजा लिया जाता। लेकिन इस बार रवि को अपने कॉलेज की परीक्षाओं के कारण शहर में ही रुकना पड़ा था। शहर में होली की सुबह हुई, लेकिन रवि का मन उदास था। कमरे में बैठा बैठा उसे गांव की होली की याद आ रही थी। तभी उसके दोस्त अर्जुन ने दरवाजा खटखटाया। अरे भाई, कब तक ऐसे बैठे रहोगे? चलो, होली खेलने चलते हैं। रवि ने पहले मना किया, लेकिन अर्जुन ने जबरदस्ती उसका हाथ पकड़कर बाहर खींच लिया। बाहर का नज़ारा देखकर रवि चकित रह गया। हर तरफ रंगों की बौछार थी। बच्चे पिचकारियों से रंग उड़ा रहे थे, युवक डीजे की धुन पर झूम रहे थे और महिलाएं छतों से रंग डाल रही थीं। पूरे मोहल्ले में मस्ती का माहौल था। अर्जुन ने हंसते हुए गुलाल उड़ाया और रवि के गाल पर लगा दिया। धीरे धीरे रवि भी रंगों में डूबने लगा। उसने भी पिचकारी उठाई और अपने दोस्तों पर रंग डालने लगा। थोड़ी ही देर में वह पूरी तरह रंगों से सराबोर हो गया। हर तरफ से बुरा न मानो, होली है की आवाज़ें गूंज रही थीं। फिर वे लोग पास के मंदिर गए, जहां भंडारे का आयोजन हो रहा था। गरम गरम पूरी, आलू की सब्जी और गुजिया का स्वाद चखते ही रवि को अपने गांव की याद आ गई। लेकिन अब वह उदास नहीं था, बल्कि उसे एहसास हुआ कि होली का असली रंग दोस्तों और अपनेपन में होता है, जगह में नहीं। शाम को जब रवि अपने कमरे में लौटा तो उसकी आंखों में चमक थी। उसने माँ को फ़ोन किया और खुश होकर कहा, माँ, इस बार शहर में होली खेलने में भी उतना ही मज़ा आया जितना गांव में आता था। माँ हंस पड़ी। बिल्कुल बेटा, जहां अपने हो वहीं होली होती है। रवि ने हंसते हुए सिर हिलाया और सोचा, होली वाकई एक ऐसा त्योहार है जो दिलों को रंगों की तरह जोड़ देता है।